2, 3. हाय, मैं हूँ ईरा। ईला रायतुरकर। Eela. हाय। पहले एक बेटी, सिंगर, डांसर, रॉक स्टार, दिल है मेरा या है एक यादों की अलमारी। फिर हाउसवाइफ, माँ, विवान, टिफिन यार मम्मा. और अभी कॉलेज स्टूडेंट। गुड मॉर्निंग मैम. मैं टीचर नहीं हूँ, मैं स्टूडेंट हूँ। मम्मा मेरा कॉलेज नहीं, किसी और कॉलेज से कर लो. मेरी जर्नी थोड़ी उल्टी है, थोड़ी अलग है। तू घर आ जा। जब तक तुम ईला को नहीं ढूंढती हो, तुम्हें विवाह नहीं मिलेगा. देखिए और खुद डिसाइड कीजिए। ये दिल है मेरा या है एक यादों की अलमारी। इस अलमारी में रखी है मैंने। टीवी पर पहली बार हेलीकॉप्टर ईला, आज रात 8 बजे। स्टार गोल्ड पर। तो सोच क्या रहे हो, स्टार गोल्ड लगाओ।